वेलकम टू माय चैनल लिमिटलेस अनु आज है एक अगस्त बोले तो साहित्य रत्न लोक शायर अन्ना भाऊ जी की जयंती और मैं आई हूँ निगड़ी में जहाँ लोक शायर अन्ना भाऊ साठे पूर्णाकृति स्टैचू है जो बराबर भक्ति शक्ति शिवाजी महाराज और तुकार महाराज जी के स्टैचू के साइड सामने ही है साहित्य रत्न लोक शायर अन्ना भाऊ टर्मिनल ऐसा बड़ा बस डेपो यहाँ है इसी के साइड में ही अन्ना भा साजी का पूर्णा कृति स्टैचू है हल्की सी बारिश आ रही है और सवेरे के बजे है लगभग 11 बजे है काफी भीड़ यहाँ दिख रही है और मैं जा रही हूँ काफी यहाँ बंदोबस्त किया गया दिख रहा है जो भी प्रोग्राम है मैं देखूंगी भी और आपको दिखाने की कोशिश करूंगी अग्निशामक दल एम्बुलेंस पुलिस पानी टैंकर सारी सुविधा यहाँ बाहर मौजूद है स्मारक के दरवाजे पे हमें फूलों की दुकाने भी दिख रही है और ये है स्मारक का एंट्रेंस अभी मैं भी पहली बार ही अंदर जा रही क्योंकि स्टैचू तो मैं हमेशा बाहर से देखा करती हूँ और जो भी प्रोग्राम हो रहा है मैं आपको दिखाती हूँ अंदर का पूरा अरेंजमेंट मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगी प्लीज वीडियो के साथ बने रहिए अन्ना भाऊ उसाते ये खुद ही कलावंत थे लोक शायर थे और अपनी लोक शायरी में उन्होंने समाज का प्रबोधन किया है तो जाहिर सी बात है

कलाकारांच श्रोत्यांच आपण निवेदक आहात आपलं पण या सर्व समाज बांधवांच्या वतीने हार्दिक स्वागत आपल्याला विनंती करतो विचारपीठावर या त्याचप्रमाणे महिला कमिटी भारती चांगरे सविता आव्हाड ज्या ज्या मान्यवरांचं नाव घेईन मी आणखी पाच दिवस आपल्याकडे प्रोग्राम में आने वाले अतिथियों का यहाँ सम्मान किया जा रहा है साथ में समाज प्रबोधात्मक प्रोग्राम शुरू है और यहाँ सामने शाही वीर मनोज गरबड़े जी का यहाँ पोस्टर लगा है यहाँ लिखा है कि यहाँ आँखों का शिविर है चेकअप का साथ ही हेल्थ चेकअप भी आगे दिख रहा है और ब्लड डोनेशन कैंप तो जहाँ शाहू फुले अम्बेडकर वादी प्रोग्राम होता है वहाँ ब्लड डोनेशन कैंप हम लोग हमेशा देख रहे हैं क्योंकि ये सामान्य जनता अब जा जाग चुकी है और जान चुकी है कि ब्लड डोनेशन करना ये बहुत बड़ी बात है रक्तदान यानी एक महान दान है ये समझ समाज में काफ़ी पैमाने में हम देख रहे हैं शोषित पीड़ित वंचित समाज अब जागरूक हो चुका है उन्होंने शिक्षा पा ली है और उनकी प्रज्ञा जाग वो करुणामय और शीलवान बने हैं और आज ये इसका सब श्रेय इन महापुरुषों को जाता है जिन्होंने समाज के लिए योगदान दिया है हा जो सुप्रीम कोर्टाने निर्णय दिलेला आहे त्याच्यामधल्या आपल्या सर्व समाज बांधवांचा पेढे वाटून खरंतर आनंद उत्सव साजरा करण्यात येणार आहे अवघ्या अर्ध्या तासातच पेड्याचं वाटप होणार आहे याचा आनंद आपण सर्वच समाजातील मान्यवरांनी पदाधिकाऱ्यांनी एवढ्या मोठ्या आणि त्या आंदोलनाचा भाग म्हणून आज सुप्रीम कोर्टानं गांडलाईन दिलेली आहे की वर्गीकरण करावं तर सुप्रीम कोर्टाच समाजाच्या वतीनं मनापासून अभिनंदन आणि आता आजच्या तासात वाटून आपण आनंद साजरा करणार आहे वाच करायला पाहिजे सर्वांनी जोर झाला

होती जयंती का होती ज्ञान होता काव्य कादंबरी जिवंत ही त्यातच समाजाची मांडली कथाई काव्य कामाला विभा आज निमित्त जयंतीनिमित्त पिंपरी चिंचवड महानगरपालिकेने महोत्सव आमच्या पदाधिकाऱ्यांनी एवढा मोठा प्रयत्न केला गेल्या पंधरा वर्षापासून कमीत कमी हजार लोकांना कलाकारांना काम मिळतंय हजार कलाकारांना काम मिळत आहे अण्णा भाऊच्या जयंती म्हणून सांगायचं की तुमच्या मुळ आम्हाला हे भाव म्हणजे कोणता भाव हा रुबाब सुद्धा त्यांच्यामुळे आणि म्हणून सांगायचं अरे महाराष्ट्राच्या मातीत ऐसे ही वादन रैली रहे आते रहेगी और हम मैं अभी जा रही हूँ स्टैचू की तरफ काफी फिसलन है और काफी भीड़ भी और अभी मैं ऊपर जाके आपको दिखाने की कोशिश करती अन्य भा, अन्ना भाऊ साठे जी के स्टैचू को मैं ऊपर जाके मेरी आदरांजलि अर्पण करती हूँ यहाँ का पूरा स्मारक का एरिया फूलों से सजाया गया है और फाउंटेन का भी बहुत अच्छी तरह से यहाँ निर्माण किया गया है और फाउंटेन में पानी शुरू है देखिए इस तरीके काफ़ी बड़ा मंडप यहाँ लगा है बैठने की सुविधा बन चुकी है काफ़ी सिक्योरिटी और पूरे एरिया में बड़े बड़े फ्लैक्स यहाँ चढ़ा है जिससे जिसमें अन्नाभाटे जी के गुरु लहूजी जी वस्ताद वैसे तो वो महामानवों को गुरु मानते ही थे जैसे बाबा साहब को वो गुरु मानते थे लेकिन लहूजी जी वस्ताद जी के साथ अन्न भाऊ साटे जी की तस्वीरें तथा अन्य कार्यकर्ताओं के तो यहाँ फ्लैक्स लगे हैं देखिए चुके हैं हमारी काफी भीड़ है काफी कार्यकर्ता भी जिन्हें मैं जानती हूँ जो आगे खड़े हैं जो पुष्पमाला तो चढ़ाने आए हैं और काफी भीड़ यहाँ दिख रही है लोग अपने पूरे परिवार के साथ यहाँ आए हुए दिखाई दे रहे हैं जिसमें बाल बच्चे भी है महिला भी है और युवाओं का काफी उत्फूर्त सहयोग यहाँ दिखाई दे रहा है मैंने भी प्रणाम कर लिया है किसी ने मेरा छोटा सा वीडियो भी उतार दिया अच्छी बात है और यहाँ का एक व्यू मैं आपको दिखा रही हूँ देखिए स्टैचू के यहाँ ज्यादा जगह नहीं लेकिन फिर भी मैं कोशिश कर रही हूँ उसी भीड़ में खड़ी रहकर आपको एक व्यू दिखा रही हूँ मैं काफी मनमोहक खूबसूरती से फूलों की सजावट यहाँ की गई है आज का आनंद उत्सव साजा किया का ये वीडियो आपको कैसे लगा कमेंट्स में बताना पसंद आया हो तो शेयर भी करना तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत जय भीम